हैं अपने लेफ्ट हैंड में यह 2 पॉइंट है। इस पॉइंट को आप, ये जो है सो CV17 नंबर का पॉइंट है, CV17 नंबर, और ये लंग्स 9 नंबर का पॉइंट है। आप इसके लिए आपको करना क्या है, जो आप व्हाइट बियोल मैग्नेट लें, व्हाइट बियोल मैग्नेट चक्रा, इसको आप इस मेडिटेप के ऊपर लगाकर और आप इसे इस पॉइंट के ऊपर लगाकर छोड़ दें। इस तरह से आप इसे लगाएं और इस तरह से आप इसे लगाकर 3 से 4 घंटे के लिए आप इसे लगाकर छोड़ दें। आपकी जो श्वास की तकलीफ है, अस्थमा की तकलीफ है, यह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप इसे हर दिन प्रयोग करें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।